गाइस ये है इंडी की इलेक्ट्रिक स्कूटी और इसमें मैं आपको एक फंक्शन दिखाना चाहता हूँ। ये फंक्शन है कि जो जैसे कि ये मैंने एक एक्सीलेट दे रहा है मेरे को, हाँ, तो इसमें मेरे को एक एक्सीलेट देने की जरूरत है ना जरूरत। बस इसमें एक फंक्शन है कि जैसे एक्सीलेट देखिए मैं इसको दबाऊंगा, है ना, जैसे दबाऊंगा ये ऑटोमेटिक करिए। देखो जैसे मैंने ये रेस दिए स्पीड कर दिए। देखो कैसे है ना, मैक्सिमम स्पीड है 27 से।